आज मैंने घर पे एक ऐसी चीज बनाई जिसको पीकर मेरी खांसी बिल्कुल सही हो गई। तो आपको तो पता ही है कि कुछ दिन से मुझे बहुत तेज बुखार और खांसी आ रही है, लेकिन मेरा बुखार तो ठीक हो गया, लेकिन खांसी अभी तक ठीक नहीं हुई है। अबे ठंडी ठंडी कोल्ड ड्रिंक पी ले, खांसी बिल्कुल गायब हो जाएगी। अब कोल्ड ड्रिंक पी के तो नहीं, मगर अब मैं एक ऐसी चीज बनाऊंगा जिसे पीकर जरूर सही हो जाऊंगा। जिसके लिए मुझे लेना है एक तेज पान, उसके बाद लौंग और इलायची को अच्छे से पीसना है। तब तक आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बाकी इसको गोल गोल करके पीसी हुई लौंग और इलायची को इसमें डाल देना है। फिर इसको अच्छे से गैस पर जलाओ और जब जल जाए तब इसको पियो और धुआं निकालो। अरे वाह, अब तो खांसी आ ही नहीं रही है और गले में भी बड़ा अच्छा लग रहा है। मम्मी देखो ये बीड़ी पी रहा है।